हेलो गाइस, माय टू यूट्यूब चैनल। आज हम आपको सिखाएंगे छत के ऊपर कार कैसे ले जाएं। उससे पहले लाइक सब्सक्राइब कर दो। चलो सिखाते हैं। सबसे पहले आपको इसे ट्रैक्टर खड़ा करना है, फिर प्लस वाले पे दबाना है। ट्रैक्टर ऊपर आ जाएंगे और बाद में ऊपर पहुंच जाएंगे। आप देख सकते हो। ऐसी वीडियो के लिए लाइक सब्सक्राइब करें।